सो हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी। तो भाई अभी भाई सुबह के बज रहे हैं 8 या 9 बज रहे हैं। मैं और निखिल जा रहे हैं बाहर कचौड़ी खाने, ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो सोचा बाइक पे चलते हैं, सुबह की राइड भी हो जाएगी। तो गाइस ये रही अपनी बाइक। आज जाएंगे हम अपाची के ऊपर, वो सॉरी अपाची के ऊपर कह रहा हूँ, अपाची पे क्या हो जाता है, मुझे व्लॉगिंग करते हुए मैं कुछ भी बोल जाता हूँ। तो आज जाएंगे हम इसके ऊपर अपाची के। तो बज रहे सुबह के 8। भाई तैयार है? तो भाई तेरे घर पे क्या बना है जो तू आ गया? भाई आज मैं दिल्ली की सबसे फेमस कचौड़ी खाऊंगा ब्रेकफास्ट में। अभी सुबह के 7:30-8 बज रहे तो हैं। घर पे नहीं बना क्या खाना? हैं बना है और मैंने सुना उनकी बहुत अच्छी है। घर पे इसके टिंडे बने हैं, है ना? हमारे सर्दियों में टिंडे आते होंगे। इनके यहाँ आते हैं। अबे तुम्हारी छत पे नर्सरी है ना प्लांट की, तो क्या पता उगा लो। हाँ कभी कभी उगा तो लेते हैं। मेरे यहाँ भिंडी बनी है, इसके टिंडे बने हैं, इसलिए हम जा रहे हैं कचौड़ी खाने के लिए। रेडी है फिर? चला। हेलमेट गिरा दिया नाली में, देख रहे हो ब्लॉगिंग के चक्कर में कैसे कैसे इडियट रहते हैं इंडिया के अंदर। सो गाइस रेडी हम इसके ऊपर पेट्रोल डलवा लिया अभी। तो गाइस रेडी हैं, चलो हम चलते हैं। भाई मॉर्निंग में ना बाइक चलाने में अलग ही मजा आता है। आगे से अभी लेंगे यू टर्न, क्योंकि हम जा रहे हैं शादरा। यहाँ से लेंगे गाइस यू टर्न, फिर जाएंगे शादरा की साइड। देख लो अभी मुझे पीछे किया सेल्टोस दिखी थी जो नई आई है। भाई क्या मस्त लगती है किया सेल्टोस। ऊपर चढ़ा दो ना, अब इसके ऊपर जाएंगे। सुबह सुबह की हवा ना बहुत बढ़िया लगती है भाई, सही में। ओ तो गाइस इधर सामने की साइड है सिलमपुर हमारे, इधर से होते हुए जाएंगे अब हम। 20 सर्कल होंगे, बहादुरपुर शास्त्री पार्क के लिए। अभी यहाँ पर मेट्रो होलसेल भी आएगा, जो मेट्रो मॉल है। और आपको सामान लेना ना भाई, इसे मेट्रो मॉल में आ जाना, काफ़ी सस्ते रेट में मिलता है सामान। ग्रीन लाइट है, टारगेट है। इस जगह ना फ़ोन बहुत छिन जाते हैं, इसलिए आओ ना ध्यान से रहना। यार ट्रैफिक कैसे हो गया ये सुबह सुबह ना, बस ट्रैफिक नहीं पसंद। अभी अपना श्यामलाल कॉलेज आ गया इधर, एक बार मैं सेंटर पे पढ़ा था इसके अंदर। डिस्ट्रिक्ट हो गया ये सिलमपुर का। भाई सामने तो एडवोकेट भी जा रहे हैं, बिना हेलमेट के जा रहे हैं। भाई देख रहे हो एडवोकेट बिना हेलमेट के। कर डूमा के लिए राइट। अरे रास्ता दे दो।
फिफ्थ गियर में चल रही है इसकी अपाची, देख रहे हो 60 से ऊपर ही नहीं जा रही। मेरी अभी फिफ्थ गियर में भाई 110 से 120 पहुंच जाती है, और ये अपाची 80 तक ही पहुंच पाती है। देखो फुल रेस देने पर भी 80 जाएगी। ठंडी ठंडी हवा लग रही है सुबह से। पुलिस वाले खड़े, चालान कटवा दो इसका। अबे यार फिर ट्रैफिक, गाइस बस ट्रैफिक नहीं पसंद। ये पुरानी किया सेल्टोस, बट अभी तक लाल नहीं आ गई है, नई वाली ज़्यादा बढ़िया है यार। मेरे सब कैमरे क्यों देख आ गए 120। अरे यार अभी मुझे पता चला, निखिल को पता ही नहीं कचौड़ी वाला किधर है। किधर है भाई? मिल गया गाइस, फाइनली हमें कचौड़ी वाला मिल गया है। वही है, यही है। कचौड़ी खाएगा, समोसा भी। मैं बाल, जब शक्ल ही बेकार है तो बाल सही करके क्या फायदा? शक्ल बेकार है, तू बता रहा कैमरे तू बोल ही नहीं सकता मेरी बेकार है। बात हो रही है ना। मेरी तो अच्छी है। मैं सफेद हो रहे हैं बाल तेरे, कहाँ से बुढ़ा हो रहा है तू। बढ़िया ढूंढ ले अपने लिए। भाई ये फेमस कचौड़ी वाले हैं शादरा की। भाई वो वाली करना, छोटी वाली। उस पे रख ले, वो वाली खाली हो। एक आंटी ने यहाँ पे कचौड़ी खा रही थी अपनी, जैसे ही आया ना वो आंटी अपनी कचौड़ी छोड़ के चली गई। 2 चम्मच से खा रहा है बेटा। ये मेहनत नहीं सीखे क्या? घर वालों ने मेहनत नहीं सिखाए। खा लिया हमने और अब जा रहे हैं वापस घर। पेट भर गया, ज्यादा खा ली। अब पीने का मन कर रहा है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह। ऊपर से ले लूँ ना, कल वहाँ पेट्रोल पंप पेट्रोल डलवा दियो सीधे। वो श्यामलाल कॉलेज आ गया गाइस, हो रहा फ्लाईओवर से भी नीचे उतर रहे हैं, और हम आए थे शादरा की साइड। देख रहे हो गाइस टैलेंट। अब इसकी बंद क्यों हो रही है मेरी? देख रहे हो टैलेंट तुम्हारे भाई का, कैसे कैसे निकाल देता है। 10 साल हो गए मेरे को बाइक चलाते हुए, निखिल को 5-6 साल हो गए होंगे। इस साइड है मेरे मेट्रो होलसेल। यहाँ पे सामान ना काफ़ी ज़्यादा सस्ते रेट में मिलता है, मतलब MRP से नीचे मिलता है। तो अगर आपको कुछ भी सामान लेना हो तो इस मेट्रो होलसेल में आ जाना। इंडिपेंडेंस डे आ रहा है, हम अपनी छत पे भी लगाएंगे तिरंगा। ये स्कूटी भाई भगे, TVS की स्कूटी ना आजकल बहुत तेज नहीं है। वैसे तो ये बाइक भी TVS की है, पर TVS की स्कूटी भी सही भगती है। अब हमारे सामने आ गया शास्त्री पार्क। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भाई क्या हो गया, इतना भीड़ हो रही है।